हेलो दोस्तों। तो आप लोग जैसा कि देख सकते हैं हम लोग टमाटर के खेत पे आ गए हैं और अब यहाँ पे हम लोग का टमाटर टूट रहा है। तो आज नहीं टूटेगा, खाने के लिए टूटा है। माटी में लगल है ना, तो देखो मटिया में लग के देखो गड़बड़ा बिल्कुल पापा टमाटर चढ़ाई के फराई वाला चीज है। दफा पप्पा रसा टमाटर हलसने पे तोड़ लेला है। ये देखिए बहुत ही सुंदर है, बहुत ही सुंदर टमाटर। इसमें आप देख सकते हैं ये कीड़ों को मारने वाला है, चिपकौआ है। इसमें कीड़ा सब आके चिपक जाते हैं। अभी भी चिपकेंगे इतना लास्ता। चलो चलो आगे, चलो आगे। तो हेलो दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते